दोस्तों, सफेद टेप लगा के देखते हैं ये गोला टेप को कितनी मिनट में जला पाएगा। अब बारी है साबुन की। कितनी मिनट? गोला साबुन को पार करते हैं। ये क्या थोड़ा टाइम लग रहा है, लेकिन इसको भी पार कर दिया है। अब बारी है एलोवेरा जेल की, लेकिन इसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, लेकिन उसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। 1-2 गोले गिरकर देखते हैं कि कितनी मिनट में उबाल देता है। ये क्या, इसको भी उबाल दिया।